أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگ و عزیز بھائیو، ہماری یہ نشست انشاءاللہ اسلامی معاشرت کے متعلق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ارشادات ہیں ان کے متعلق ہوگی. اسلام کو دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، تو ایک حصہ حقوق اللہ کا ہے، دوسرا حصہ حقوق العباد کا ہے. پھر حقوق العباد میں ایک پہلو اس کا تعلق اخلاق سے ہے، اور اس کے ایک پہلو کا تعلق معاشرت اور معاملات سے ہے. اخلاق کا تعلق دل سے ہے، اور معاشرت اور معاملات کا تعلق ظاہر سے ہے. معاشرت، رہن سہن، ایک دوسرے کے ساتھ برتاؤ، ایک دوسرے کے حقوق کی ادائیگی، ایک دوسرے کا خیال، اسے کہتے ہیں معاشرت. اگر معاشرت اچھی ہو جائے تو یہ دنیا جنت کا نقشہ پیش کرے، اور اگر یہ معاشرت برباد ہو جائے تو سب کچھ ہوتی بھی زندگی میں کانٹے چبھتے ہیں، اور سب کچھ ہوتی بھی زندگی کے اندر انگاروں کی تپش محسوس ہوتی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کامل اور مکمل دین لے کے آئے، اس میں معاشرت کے متعلق بھی ہدایت دی، بلکہ بہت اہتمام فرمایا، بہت اہتمام فرمایا، یہاں تک کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یوں بتلایا کہ کوئی شخص پیاز کھا کے لہسن کھا کے آ رہا ہے تو مجمع میں نہ آئے، یہ اچھی معاشرت کے خلاف ہے، اس سے کسی کو تکلیف ہوگی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاں نماز کی کتنی اہمیت، جماعت کی کتنی اہمیت. فرمایا میرا جی چاہتا جو گھر میں نماز پڑھتے ہیں نوجوانوں کو اکٹھا کروں، لکڑیوں کا ایک ڈھیر اکٹھا کروں اور اس کا ایندھن لے کر جاؤں اور ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. اتنی سخت بات فرمائی. لیکن فرمایا وہ آدمی جماعت چھوڑ دے جس کے بدن میں کوئی ایسی تکلیف ہو، جس سے بدبو پھوٹتی ہو، جس سے دوسروں کو تکلیف ہوتی ہو، وہ گھر میں نماز پڑھ رہے. معاشرت، خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا قام رویدا وفتح رویدا ومشا رویدا، آہستہ سے اٹھے، آرام سے دروازہ کھولا، آرام سے چلنے لگے، تاکہ پاس لیٹنے والی رفیقہ حیات جو آپ کی زوجہ تھی انہیں کہیں تکلیف نہ ہو. میرے اس طرز عمل سے تہجد کے لیے اٹھ رہے تھے، لیکن اس کا مطلب نہیں کہ عبادت کا انداز ایسا ہو کہ ساتھ والے کو تکلیف پہنچے. یہاں تک کہ میرے نبی نے فرمایا کوئی ساتھ سو رہا ہے تو زور سے تلاوت بھی نہ کرنا، قریب میں آرام کر رہا ہے تو ذکر بھی زور سے نہ کرنا. اس قدر معاشرت، حسین معاشرت سے معاشرہ حسین بنتا ہے. محبت الفتیں جو آج روٹ چکی ہیں اس کا ایک بڑا سبب سوئے معاشرت ہے، بری معاشرت، کہ ہر ایک کو دوسرے کے طرز عمل سے تکلیف پہنچ رہی ہے. کچھ لوگوں کو عبادت کا لحاظ ہوتا ہے، اور کچھ لوگ تو اخلاق کا بھی اہتمام کر لیتے ہیں،
लेकिन माशरत के बारे में जेन बन चुका, इसको दीन से निकाल दिया, इसकी फिक्र नहीं रही कि मैं जिनके साथ रह रहा हूं या जिनके हुकूक मुझसे वाबस्ता है या जिनके करीब में मैं बैठा हूं या जिनके साथ मेरा मिलना जुलना है या मेरे जो मातहत हैं या जो मेरे ऊपर अफसर है, मेरा रवैया और क्या तर्ज अमल उनके साथ होना चाहिए, ये भी तो दीन है, ये भी तो दीन है। और दीन का एक बड़ा हिस्सा है, इसका नाम है माशरत। तो हुजूर अली सलातो वसलाम ने इसका बड़ा एहतमाम फरमाया, और एक रिवायत में तो यूं फरमा दिया, फरमाया जिसने इस दुनिया में जिसी के साथ ज्यादती की यही माफी तलाफी कर लेना, इसलिए कि कल कयामत में अगर दुनिया में माफी तलाफी न हुई तो कल कयामत में अदल की अदालत लगेगी, ज्यादती करने वाला अदालत में खड़ा होगा और तेरी नेकियां उसे दे दी जाएंगी, और अगर तेरे पास तेरे दामन में नेकियां न हुई तो उसके गुनाहों का बोझ तेरे कंधे पे डाल दिया जाएगा। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या शान थी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, बिल्कुल जिंदगी के आखिरी मौसम में मस्जिद नबवी के मिंबर पे आके खड़े हो गए और सब साथियों को मुसलमानों को इकट्ठा किया, फरमाया किसी का मुझ पे हक है तो आज मुझसे अपना हक ले ले, आज अपना मुतालबा कर ले, मैं उसका हक देने के लिए तैयार हूं, कल के लिए न रखना वो बोझ मेरे ऊपर, आज मुझसे अपना हक ले लो। तो एक शख्स खड़ा हुआ, अल्लाह के रसूल एक मरतबा आपने मुझे मारा और मेरी पुश्त में मारा, तो आपने फरमाया आप भी मार लें। अल्लाह के रसूल नहीं, उस वक्त मेरे पुश्त पे कपड़ा नहीं था, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कपड़ा हटाया तो वो फौरन चिमट गया और बोसा ले गया। अल्लाह के रसूल मैं यही चाह रहा था, किस तरीके से आपके बदन का बोसा मिल जाए। तो कहने का मकसद यह है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अच्छी माशरत सिखाई है, अच्छी माशरत, बर्ताव, मेरा बर्ताव कैसा हो बच्चों के साथ, मेरे अपने बाप के साथ, भाई के साथ, बीवी के साथ, पड़ोसी के साथ, मुलाजिम के साथ, मातहत के साथ, साथ चलने वाले, साथ का मुसाफिर है उसके साथ, मस्जिद में मेरे साथ खड़ा होता है उसके साथ, मेरे साथ एक नशिस्त में रहता है उसके साथ, मेरे साथ हम दर्स हम सबक है उसके साथ, मेरा बड़ा है उसके साथ, मेरा उस्ताद है उसके साथ, मेरा शेख है उसके साथ, मेरा मुरब्बी है उसके साथ, मेरा इमाम है उसके साथ, आलिम है उसके साथ, बुजुर्ग है उसके साथ, इसका नाम माशरत है, ये दीन है। इसके मुतालिक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिदायत दी है। तो एक पहलू आता है माशरत का, जब मां बाप को अल्लाह औलाद देता है, अब ये मां बाप अपने औलाद के साथ क्या बर्ताव करते हैं, और मां बाप औलाद का क्या हक अदा करते हैं, इस जिम्मेदारी को कैसे सर अंजाम देते हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में फरमाया, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अज़्ज़ना फी उज़्नि हसन इब्ने अली हीन वलदतहु फातिमा बिस्सला, जब बेटा पहले दुनिया में औलाद आई तो नबी ने औलाद के लिए हिदायत दी कि सबसे पहले कोशिश करना उसके कान में अल्लाह की आवाज पहुंचे, आजान, और दूसरे कान में इकामत, आजान और इकामत, सबसे पहले उसके कान में जितना जल्दी हो सके ये काम कर। खुद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने नवासे हद हसन के कान में आजान दी और दूसरे कान में इकामत दी और एक सबक दे दिया उस मासूम बच्चे के शऊर को, उस आने वाले नए इंसान को,
इस दुनिया की हकीकत का सबक दे दिया कि तेरी सारी जिंदगी इतनी है जितनी आजान और इकामत और फिर नमाज खड़ी हो गई, फिर नमाज खड़ी हो गई। इसलिए आने वाले इंसान का हक है कि उसके कान में सबसे पहले अल्लाह की आवाज पहुंचाई जाए अजान की शक्ल में, और फिर इस इंसान के जाने वाले का हक है कि इसके ऊपर नमाज जनाजा पढ़ी जाए। और इसे सबक मिल गया कि तेरी सारी जिंदगी का तमाशा इतना ही है दुनिया में जितनी आसान और फिर उसके बाद नमाज, यही तेरी दुनिया की यह हकीकत है। यह सबसे पहला काम मां बाप करते हैं, उसके सरपरस्त करते हैं। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने बतलाया कि जब कोई बच्चा दुनिया में आए तो उसे किसी नेक आदमी के पास ले जाओ, उससे दुआ भी कराओ और उसके हाथ से तहनीक भी करवाओ। हजरत साहबा के दिल के अंदर जो हुजूर की अकीदत थी वो तो सभी मुसलमान जानते हैं, तो वो अपने बच्चों को हुजूर की खिदमत में ले आते और कहते अल्लाह के रसूल इसके लिए दुआ भी फरमाएं और तहनीक भी फरमाएं। आप कोई खजूर ले लेते, कोई छुआरा ले लेते, उसे अपने लुआब से मिलाते और फिर उसके दहन में रख देते और फिर उसे अपनी उंगली के साथ लुआब लगा के उसके दहन में रख देते। इसे कहते हैं तहनीक। ये मेरे प्यारे नबी की सुन्नत है कि बच्चे जब दुनिया में आए तो किसी अल्लाह वाले से दुआएं भी ली जाएं और किसी नेक आदमी से तहनीक भी करवाई जाए ताकि बच्चे की जिंदगी में बरकत आ जाए। दुआएं भी मिल गई, तहनीक भी हो गई। पहले मुसलमान इसका इतना एहतमाम करते, जब ये ख्याल होता कि शायद कोई बुजुर्ग करीब में मुयस्सर न हो तो वो महीनों पहले इसका एहतमाम कर लिया करते थे कि तहनीक करवा ली, और चूंकि औलाद की उम्मीद है उसे ये खजूर और ये तहनीक बरकत वाली उसे दे देंगे। खुद हुजूर अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया काना युता बिस्सबियान फयुबर्रिकु अलैहिम वयुहन्निकुहुम। आप अलैहिस्सलाम के पास बच्चे लाए जाते, आप उनके लिए बरकत की दुआ भी करते और उन्हें तहनीक भी देते। हुजूर अलैहिस्सलाम के पास एक बच्चा लेके आए अब्दुल्लाह इब्न जुबैर, ये मदीना में पैदा होने वाला सबसे पहला बच्चा है। हिजरत के बाद मुहाजरीन के घरों में यह सबसे पहला बच्चा पैदा, अब्दुल्लाह इब्न जुबैर। मुसलमानों को बड़ी खुशी हुई, इसलिए भी खुशी हुई कि यहूदियों ने एक प्रोपेगंडा किया था कि यहां मुसलमान की औरतों पे जादू हो गया है इसलिए इनके बच्चे नहीं हो सकते। तो जब ये अब्दुल्लाह इब्न जुबैर पैदा हुए तो असमा फरमाती है कि मैं इसे हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में ले गई और हुजूर अलैहिस्सलाम ने एक खजूर ली, फमदअहा, फिर उसे आपने चबाया और फिर आपने उसके मुंह में उसका लुआब मिलाकर डाल दिया और फिर दुआ दी, फिर दुआ दी और बरकत की दुआ फरमाई। और ये अब्दुल्लाह इब्न जुबैर मुसलमानों का, इस्लाम का ये पहला बच्चा है जो मदीना के अंदर हुआ। तो यूं मां बाप की जिम्मेदारी बतलाई कि वो किस तरीके से करे। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने एक तरीका बताया कि जब अल्लाह औलाद दे तो शुक्राना औलाद एक खुशी की चीज है, एक अल्लाह की नेमत है, इंसानी फितरत है कि उसकी खुशी का एहतमाम करता है। इस्लाम से पहले भी इसका एहतमाम होता था और वो लोग कोई ना कोई जानवर ज़बह करते और खुशी मनाया करते थे। इससे एक इस बात का भी ऐलान होता कि ये बाप गोया के इस अमल से इस बात का इजहार कर रहा है कि ये बच्चा मेरा ही बच्चा है, किसी गैर का नहीं है। इस्लाम ने भी इस तर्ज अमल को बाद में बाकी रखा और उसे अकीके का नाम दे दिया, अकीके का नाम दिया कि सातवें दिन अगर बच्चा है और आदमी साहेब इस्तेदाद है तो दो बकरे या दो बकरियां, वरना एक बकरा भी कर सकता है, और अगर बच्ची है तो एक बकरी। यहूदियों के यहां और जमाना जाहिलियत में
जब बच्चा होता तो कोई जानवर काटा जाता, लेकिन जब बच्ची होती तो जानवर नहीं काटा जाता। इस्लाम ने उसका अंदाज बदला कि जब बच्चा हो तो हस्ब इस्तेदाद, क्योंकि उसमें विरासत का मामला भी बच्चे और बच्चियों में अलग है, शहादत गवाही का मामला भी बच्चे और बच्चियों का अलग अलग है, इसी तरह अकीके के अंदर भी ये मामला अलग अलग रखा कि वहां दो बकरे बशर्तिए के इस्तेदाद हो, अगर नहीं तो एक भी काफी है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत हसन और हजरत हुसैन रज़ी अल्लाहु तआला अन्हुमा इन दोनों के लिए एक एक मेंढा ज़बह किया था, क्योंकि उस वक्त आपकी इस्तेदाद ही इतनी थी, आपकी इस्तेदाद ही इतनी थी। वरना अगर बच्चा है तो दो करना बेहतर है और बच्ची है तो एक करना बेहतर है। फिर साथ साथ हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि उस दिन उसके बाल भी साफ कर दिए जाए, और साथ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पसंद फरमाया कि हजरत हसन के बालों के बारे में फातिमा से फरमाया, बेटी हसन के बालों को संभाल के रखना और इसको तुलवा लेना, और इतनी चांदी जितनी इसका बाल का वजन है, चांदी का वजन अल्लाह के रास्ते में सदका कर देना। जो पहली मर्तबा सर के बाल उतरे उन्हें संभाल कर तुलवा लेना, और दूसरी तरफ इतनी चांदी करके उस चांदी को अल्लाह के रास्ते में सदका कर देना। उलमा ने लिखा कि चूंकि ये अकीका नाना ने किया था, नाना ने मोहम्मद रसूलुल्लाह ने, तो अल्लाह की नबी की चाहत यह कि फातिमा भी कोई शुक्रिया अदा करे अल्लाह का, और वो भी इस तरीके से अल्लाह का सदका, अल्लाह के लिए सदका कर दे। तो उससे कहा चांदी की बालों की चांदी जो है इसके बकदर इसे सदका कर दे। तो यूं हुजूर को गोया को ये भी पसंद है कि अगर इस्तेदाद है और माली वसाइल मुयसर हैं तो उसके बालों के बकदर चांदी भी अल्लाह के रास्ते में सदका कर दे। फिर नाम के बारे में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि सातवें दिन तक तो नाम रख दिया जाए, और नाम भी हुजूर के पास सहाबा लेके आते अपने बच्चों को कि अल्लाह के रसूल आप इसका नाम रख दें, नाम रख दें। नेक लोगों से नाम रखवाया जाता था। वैसे सातवां दिन आखिरी है, वरना उससे पहले भी पहले दिन भी रख सकते हैं। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मां बाप की यह भी जिम्मेदारी है कि वो बच्चों का नाम रखें और अच्छा नाम रखें, अच्छा नाम रखें। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह को सबसे प्यारे नाम जो पसंद है वो अब्दुल्लाह है, वो अब्दुर्रहमान है, इसलिए कि इसके अंदर अब्दियत का तस्करा है, अब्दियत बंदा। फिर उसके बाद फरमाया अल्लाह को अंबिया के नाम बड़े पसंद है, इसलिए अल्लाह ने, अल्लाह के नबी ने अपने बेटे का नाम इब्राहिम रखा, अपने बेटे का नाम इब्राहिम रखा अपने दादा नबी के नाम की निस्बत से इब्राहिम। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नाम की एक तीसरी शक्ल भी बताई कि ऐसा नाम रखा जाए जिसका माना अच्छा हो, जैसे अपने नवासों का नाम रखा हसन हुसैन। तो नामों के तीन अंदाज हो गए, सबसे बढ़िया नाम जिसमें अबुदियत का इजहार हो, अब्दुल्लाह, अब्दुर्रहमान, अब्दुल जलील, अब्दुर्रज़ाक, अबुदियत, अल्लाह की सिफत के साथ, अल्लाह की सिफत के साथ कोई अबुदियत का तस्करा हो। दूसरे नंबर पे हजरात अंबिया, हजरात सहाबा, और तीसरे नंबर पे वो नाम जिनका माना और मफहूम अच्छा हो। ये नाम रखने का अंदाज है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा करते कि अगर कोई बाप अपने औलाद को बेहतरीन अतिया करता है तो सबसे बेहतरीन अतिया यह है कि उसका नाम अच्छा रखे। कल क्यामत में वो इन्हीं नामों से पुकारा जाएगा, युदाउन यौमल क़ियामति बिअस्माइकुम व अस्माई आबाइकुम फअहसिनु अस्माअकुम, तुम्हें तुम्हारे नामों से पुकारा जाएगा और तुम्हारे अब्बा के नामों से पुकारा जाएगा, इसलिए तुम अपने नाम अच्छे रखो। तो ये क्या बर्ताव हो बाप का अपनी औलाद के साथ, ये माशरत है। क्या बर्ताव हो बाप का अपनी औलाद के साथ, ये उसका अंदाज है जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाए। अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमा दे।
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله